मध्य प्रदेश में मौसम का मिजाज बदल गया है। तापमान में लगातार उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। प्रदेश के कई शहरों में रात के साथ दिन में भी गुलाबी सर्दी का असर दिख रहा है। प्रदेश में ग्वालियर में न्यूनतम तापमान 13 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं पंचमढ़ी, गुना, इंदौर, ग्वालियर, महाकौशल और विंध्य के क्षेत्र में भी सुबह के तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। मौसम विभाग ने 3 दिन बाद प्रदेश के कई हिस्सों में हल्की बारिश का अलर्ट जारी किया है। राजधानी भोपाल की बात करें तो नवंबर शुरू होते ही यहाँ गुलाबी ठंड ने दस्तक दे दी है। इसके अलावा आने वाली 3 दिनों में मौसम विभाग ने बारिश का अलर्ट जारी किया है। एमपी के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक हवाओं का रुख से तापमान में उतार चढ़ाव का दौर जारी है। उन्होंने बताया कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से हल्की बारिश होगी। बारिश के बाद प्रदेश में ठंड बढ़ जाएगी। प्रदेश के कई जिलों का तापमान 30 डिग्री सेल्सियस से अधिक दर्ज किया गया है। प्रदेश में सबसे कम न्यूनतम तापमान दतिया में 13 डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ। ग्वालियर में 13.8, राजगढ़ में 13.6, खरगोन में 14, भोपाल में 16.1, इंदौर में 18.6 और जबलपुर में 15.6 डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज हुआ। अधिकतम तापमान की बात की जाए तो दमोह में 32.8, मंडला में 32, भोपाल में 30.6, ग्वालियर में 28.2, इंदौर में 29.7 और जबलपुर में 30.2 डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज हुआ है। सोमवार को कई शहरों का तापमान 30 डिग्री सेल्सियस के ऊपर बना हुआ है।